हेलो दोस्तों, नमस्ते। आपका स्वागत है कांचन किचन में। आज हम बनाने वाले हैं वेज कटलेट। चलो शुरू करते हैं। गैस पे कढ़ाई रखी है, उसमें 2 चम्मच तेल डाला है। बारीक चॉप की हुई अदरक डाली है। हरी मिर्च 3 बारीक कटी हुई डाली है। उसको 4-5 सेकंड के लिए पकाएंगे, ज़्यादा नहीं पकाना है उसको। बारीक कटा हुआ प्याज, मैंने मीडियम साइज के 2 प्याज लिए हैं, उसको अच्छे से चलाएंगे। प्याज को भी ज़्यादा ब्राउन नहीं करना है, 10-12 सेकंड के लिए पकाना है। वो पकने के बाद बीन्स ऐड किया है, मैंने 1 कटोरी के माप से लिया है। बाद में गाजर ऐड किया है 1 कटोरी, मटर 1 कटोरी, बीट रूट 1 कटोरी। सारा डालने के बाद उसको मिक्स करेंगे। बीट रूट से बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। मैंने इसमें मसाले डाले अभी। धनिया 2 चम्मच, गरम मसाला 1 चम्मच, गरम मसाला डालने के बाद आमचूर पाउडर 1 चम्मच, आमचूर डालने के बाद रेड वाली कलर वाली लाल मिर्च पाउडर, उसको अच्छे से मिक्स कर देंगे। उसको भी ज़्यादा देर पकाना नहीं है, थोड़ा कड़क ही रहने देना है, ज़्यादा सॉफ्ट नहीं करना है। 1 चम्मच नमक डाल दिया है। बॉईल किए हुए आलू लिए हैं, मैश करके रखे थे मैंने। 3 बॉईल आलू लिए हैं, उसको अच्छे से मैश करेंगे। अच्छे से मिक्स करेंगे उसको। मिक्स होने के बाद उसको एक बड़ा सा प्लेट में निकालेंगे। उसको ठंडा होने के लिए रखना पड़ेगा। ठंडा होने के लिए रखेंगे उसको फैन के नीचे। इस साइड मैंने कॉर्नफ्लावर लिया है, उसको अच्छे से थोड़ा सा लिक्विड जैसा बनाएंगे। 2-3 चम्मच लिया है, ऐसा पतला पतला बनाएंगे। उसी से अच्छा सा बनता है कटलेट। इधर कढ़ाई रखी है, उसमें ऑयल ऐड किया है फ्राई करने के लिए। अभी चलो कटलेट बनाते हैं। मैंने गोल ही शेप में रखे हैं कटलेट। बहुत सारे कटलेट बनाने के बाद में कॉर्नफ्लावर में ऐसे डुबा के ब्रेड क्रम्ब में डुबो के उसको अच्छे से ऑयल में डालेंगे। उससे ज़्यादा ऑयल पकड़ता नहीं है और अच्छा क्रिस्पी होता है। एक एक करके सारे कटलेट बनाएंगे। ज़्यादा तेज़ पे गैस नहीं रखनी है, मीडियम पे गैस रखनी है। अच्छे से लाइट ब्राउन होने तक उसको पकाएंगे। फिर पलटी करेंगे, इस साइड से पकाएंगे। ये देख सकते हो आप कि लाइट ब्राउन हो गया है, अंदर तक पूरा पकता है ऐसे। अच्छे से पकाने के बाद
गाना बस वाला अच्छे से लाइट ब्राउन कलर हुआ है। अभी निकालते हैं ऑयल से। ये देखो हमारे कटलेट बन के रेडी है। बहुत ही क्रिस्पी बने हैं। आप भी ट्राई करना, बहुत ही इजी है। ये देख सकते हो आप कि कितना अच्छे बने हैं। इसको केचप के साथ बहुत ही अच्छे लगेंगे। लाइक